झाकिर शेख निसार मिया मलेक शाला सेक्रेटरी चिराग शेख जनरल सेक्रेटरी कांग्रेस आईडी पटेल पूर्व काउंसिलर डॉक्टर सलीम उमजी मेंबर ऑफ मुस्लिम डॉक्टर एसोसिएशन चीफ गेस्ट तरीके हाजर था तमज मोटी संख्या में बाड़कों वाली हाजर रही सेमिनार नुम लाभ लीधुम हतुम रिपोर्ट सुल्तान मंसूरी वडोदरा मैंने खड़ा किया कि खड़ा हो अपने आप बारे में बताओ। तो उसने सर, मैं असलम हूँ मेरी हाइट पाँच पॉइंट चार इंच है मेरी आँखें ब्लैक एंड है में सिफा चैरिटेबल ट्रस्ट और एजुकेशन के लिए रखा गया है तो मैंने वापसी है शिरकत किया हूँ जमीतुल्मा वापी का मैं प्रेसिडेंट हूँ अल्हम्दुलिल्लाह बहुत अच्छा प्रोग्राम है ये दुनियावी तालीम के लिए जो देश को तरक्की की तरफ ले जाएगा पढ़ लिख के आदमी कामयाब बने कैसे उसके लिए सेमिनार रखा गया है और टीचर को भी बुलाया गया है कि वो गाइडलाइन दे अच्छे से अच्छा प्रोग्राम जाए दुनिया में अपने भारत का नाम हो और बोईस हाई स्कूल ખાતે સિફા ચેરિટેબલ ટ્રસ્ટના તહેતથી જે અનુભવી કાઉન્સલર કરીને મોહમ્મદ અલી સાહેબ જે સુરતથી પધારેલા છે જે દસ અને બારની જે છોકરાઓએ બાળકોએ ધોરણ પાસ કર્યું છે એમનું કાઉન્સલિંગ કરશે એમને સહી માર્ગદર્શન કરવા માટેનો આજે કાર્યક્રમ રાખેલો છે જેમાં અતિથિ વિશેષ તરીકે ચિરાગભાઈ શેખ જે આપણા વડોદરાના માજી ડેપ્યુટી મેયર રહી ચૂકેલા છે એ એમની સાથે ડૉક્ટર વડોદરા મુસ્લિમ ડૉક્ટર એસોસિએશનના પ્રમુખ જનાબ મોહમ્મદ હુસૈન સાહેબ ડૉક્ટર સલીમ ઉંબરજી સાહેબ હેલ્પિંગ હેન્ડના સેક્રેટરી જનાબ શાનાવાઝ ખાન પઠાણ સાહેબ અને એમ ઇએસ બોયસને બધી જ એમ સેક્રેટરી જનરલ તરીકે નિસાર મિયા મલેક સાહેબનાઓ હાજર રહ્યા ને એમની હાજરીમાં अलहमदल्ला आज यहाँ काउंसलिंग थी तो मैं बारहवें और दसवें के बच्चों के लिए और उनके पेरेंट्स नहीं। के लिए नहीं। आगे नहीं। के जो कोर्स नक्की करना नहीं। है नहीं। कॉलेज नहीं। के अंदर जाने के उसके लिए एक प्रोग्राम रखा गया है और उस प्रोग्राम के अंदर एक्सपर्ट ऑफ एजुकेशन मोहम्मद अली साहब आए हैं और ये हमारी कोशिश है कि ज़्यादा से ज़्यादा बच्चे यहाँ से आज सूझ और समझ लेकर जाएं और उसको आगे अपने ध्यान में रखें और अपना फ्यूचर ब्राइट करें और तमाम बच्चों को मेरी मुबारकबादी देता हूँ जो बारहवें में पास हुए जो दसवें में हुए उनको मैं मुबारकबादी देता हूँ